हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान हार्मोनल परिवर्तन की वजह से महिलाओं में रोगों से लड़ने की क्षमता में कमी आ जाती है, जिस वजह से उन्हें कई तरह के रोग भी घेर लेते हैं, जिनमें से एक है सर्दी जुकाम खांसी। आज की वीडियो में हम सर्दी जुकाम खांसी को लेकर कुछ बात बताने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। सबसे पहले तो इतना समझ लें कि यदि आपको सर्दी जुकाम खांसी ये सब हुआ है तो कभी भी अपने मन से कोई भी दवा ना खाएं। हमेशा डॉक्टर से पूछकर ही दवा लें। वैसे देखा जाए तो प्रेगनेंसी में इन छोटी छोटी चीज़ों को बिना दवा के ही घर पर ही घरेलू उपचार द्वारा सही कर लेना चाहिए, क्योंकि प्रेगनेंसी में दवा खाना अच्छी बात नहीं होती है। तो आज के वीडियो में मैं आपको कुछ उपचार बता रही हूँ जिनसे आप जल्दी से जल्दी अपने जुकाम पर, सर्दी पर और खांसी पर काबू पा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं। पहला हमारा जो उपचार है वो है कि अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काटकर चीनी या गुड़ की चाशनी में डालकर अच्छे से पका लें। फिर इस चाशनी तथा अदरक के टुकड़ों को सुबह और रात में सोते समय गरम गरम यानी हल्का गुनगुना करके खाएं। सर्दी खांसी जुकाम से राहत मिलेगी। तुलसी, काली मिर्च की चाय भी बहुत फ़ायदेमंद होती है और यह नुकसान भी नहीं करती। 8-10 तुलसी की पत्ती और 5-6 काली मिर्च डालकर दिन में 2 से 3 बार चाय बनाकर पिएं। इससे सिरदर्द, बुखार में भी आराम मिलता है और साथ में सर्दी जुकाम से भी राहत मिलती है। ज़्यादा जुकाम खांसी होने पर एक गर्म पानी बाल्टी में विक्स वेपोरब डालें और तौलिया से अपने चेहरे को ढककर विक्स की भाप लें। इससे भी सर्दी जुकाम में राहत मिलती है। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ टिप्स जो आप करेंगे तो आपको सर्दी जुकाम खांसी से राहत मिलेगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, और ज़्यादा पसंद आया हो तो प्लीज़ शेयर भी करिएगा, और भी ज़्यादा पसंद आया हो तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। थैंक यू।